जी अस्सलाम वालेकुम। मैं मौजूद हूँ इस वक्त बैरिया टाउन फ़ेज़ 8 अली ब्लॉक 517 नंबर प्लाट पे। और आज डेट है 20 तारीख 6 महीना 2026 और ये प्लंथ बीम तक ये हमारी साइट पहुँच चुकी है। कल इंशाल्लाह इसकी भराई करेंगे प्लंथ बीमों की। और ये और साथ ये रिटेनिंग वाल्स हैं प्रॉपर थ्रू आउट, ये देख सकते हैं। ये सरिये है यहाँ पे, ये रिटेनिंग वाल हैं। और ये टैंकी की भराई वगैरह हो चुकी है। ये देखें, ये अंडरग्राउंड टैंक की इनकी भराई हो चुकी है। बाकी ये हमारा प्लंथ बीम की पोरिंग के लिए कंस्ट्रक्शन हमारी यहाँ तक रेडी हो चुकी है। ये है।